हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हमारे पास एक गाड़ी आई है माज़दा CX-9। उसका ये देखें सामान आया सारा। ये आपको बारी बारी सामान दिखाता हूँ और दिखाता हूँ कि अगर आवाज़ आए तो किस वजह से आती है, कौन सा यानी चीज़ ख़राब होती है जिसकी वजह से आवाज़ आती है वो दिखाएंगे। और ये सामान आया हुआ है आपके सामने। ये देखें वज आया है, ये गुमाश आए हैं, मसादात भी हैं, दरा भी हैं, मिसमार तवाज़ुन भी है, बेल्ट भी है। तो आपको दिखाते हैं। अब ये कुर्सी हैं इंजन की। अभी आपको दिखाते हैं कि किस चीज़ की वजह से क्या क्या आवाज़ें आ सकती हैं। ये है हमारे पास गाड़ी CX-9। अभी इसको काम शुरू करने लगे हैं। उससे पहले आपको दिखा देते हैं। हाँ जी, तो आपने देख लिया होगा, ओल्ड और न्यू भी देख लिया होगा। तो आवाज़ें भी देख ली होंगी किस चीज़ की वजह बनती है जो आवाज़ें आती हैं। तो अभी हम पहले कमर निकालेंगे। कमर निकाल के फिर ही जो उसके अतलात हैं, सस्पेंशन जिसको बोलते हैं, फिर ही चेंज करेंगे। ये हमने मिसमार तवाज़ुन खोला है, इसको मिसमार तवाज़ुन कहते हैं। मिसमार तवाज़ुन के 1/14 का नट आता है वो खोल के, और कमर के आगे 2 बोल्ट होते हैं 10-10 के, एक इस साइड पर होता है और एक इस साइड पर होता है। और बाकी जो कमर के मिसमार हैं वो 19 के और 17 के हैं, सामने सामने ही हैं। ये देखिए मकस साइड में कर लें, खोलें ऐसे करके। जो नहीं खुलते उसको हथौड़ा मार के खोलें। दरा भी खोलें, जैसे आप देख रहे हैं कि दरा खुला हुआ है। अभी हम चेक लगा रहे हैं ताकि कमर नीचे उतार सकें। अभी शुकमान का रबर आता है तो कमर के साथ ही लगा, वो हटाकर अभी नीचे करने लगे हैं। ये देखिए माशाल्लाह पूरी कमर ही बाहर निकाल ली हमने। तो ऐसे आसानी से लग जाएगा, सब कुछ लग जाएगा। स्मार्ट तवाज़ुन जो ये उल्बत रेक्सोन है नीचे वाला, आपको बारी बारी दिखाते हैं। अभी ये देखिए डायरेक्शन, ये इलेक्ट्रॉनिक है तो देखिए ये खोल रहे हैं अभी। इसके 3 मिसमार हैं, बस 3 मिसमार खोलकर बाहर निकालेंगे। ये भी खोली हमने तीनों मिसमार, ये भी निकालने लगे हैं बाहर। ये जनाब ये बाहर निकाल लिया हमने। अभी जिल्द तवाज़ुन, हम तवाज़ुन खोलकर जिल्द तवाज़ुन खोलेंगे। मिसमार तवाज़ुन भी खोलकर इधर ही चेंज कर देंगे। देखें पूरा ही खोल लिया हमने। अभी मगज़ खोलने लगे। ये जी मिसमार खोल लिया, अभी बाहर निकालने लगे। ये एक मगज़ निकाल लिया बाहर, ये भी दूसरा निकालने लगे हैं। ये जी देखें दूसरा भी निकाल लिया। ये नए हैं।
ये देखें जी, ये पुरानी जल्द तवाज़ुन, ये अभी नए लगा रहे हैं। इनको शाम ज़रूर लगाते हैं ताकि आसानी से बैठ सकें। इसको ग्रीस भी बोलते हैं। हम जो लगाते हैं असली वाली लगाते हैं। ये बहुत एक्सपेंसिव है। ऐसे लगाकर अभी लगाकर ज़रा ज़ोर देना ताकि सही से बैठ जाए। दोनों तरफ ऐसे ही करना है। बाद में ऊपर वाला इसका हदीद लगाना है जी, उसके ऊपर भी ग्रीस लगानी है ज़रूरी, जिसको अरबी में शाहम बोलते हैं। ये हमारे मैकेनिक भाई साथ ही खड़े हैं हमारे, हम 3 काम कर रहे हैं इसमें। मैं तो वीडियो बना रहा हूँ, मेरे भाई तो काम कर रहे हैं। इस तरह शाम करके फिर ऊपर लगा कर फिर जोड़ देना ताकि सही से बैठ जाए। उसके बाद में स्मार्ट तवाज़ुन खोलने लगेंगे और स्मार्ट तवाज़ुन खोल कर सिर्फ 14 का एक नट ही होता है बस, निकोल कर अभी बस नया लगा कर लगा देंगे। ये जी दरा, ये डायरेक्शन के साथ ही लगता है दरा, ये लगा देंगे दरा। ये किसका नट है जी, इसका मिज़ानिया पहले हमने ये गिने थे कितने दंदों में इसको लगाना है, उस हिसाब से लगाया हमने। राइट लेफ्ट दोनों के लगा दिए। ये जी हमारा उस्ताद अब्दुर्रहमान। और ये हैं जी उस्ताद इरफान। ये माशाल्लाह फुल मैकेनिक है माशाल्लाह, इंजन तज़ीब हर चीज़ कर लेते हैं। इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है हमें। और ये भी कमर लगाने लगे हैं, उस्ताद इरफान और उस्ताद अब्दुर्रहमान लगाएंगे। बैटरी से टूलो। ये कमर लगा दिए ऊपर, अब मिसमार लगा रहे हैं। मिसमार लगा कर, लेकिन जो देख रहे हैं साइड पर मिसमार तवाज़ुन ये नहीं लगाएंगे हम, क्योंकि हमें मसाज जो है वो भी चेंज करने हैं इसके। ये देखें अभी वो आगे टाइट करने मिसमार सारे लगा दिए थे हाथ से पहले, आप टाइट कर रहे हैं धमाधम करके। आगे की तरफ 2 थे, एक इस साइड पर एक दूसरी साइड पर। ये जी टकाटक टाइट कर दिया, अभी दूसरा टाइट करने लगे। ये देखें जी कुर्सी भी हमने टाइट कर दी। ये कुर्सी आती है वो भी टाइट कर दी। हमारी तकरीबन कमर अभी लग गया है, हर चीज़ परफेक्ट है। जैसे आप देख सकते हैं हर चीज़ नहीं लगी है ज़रा, मतलब ये 14 का बोल
और जो 10 के हमने खोले थे वो भी लगा दिए। ये जी अभी निकालात आ गया, जिसे अभी देख सकते हैं कि खोल रहे हैं, खोल कर नया लगाएंगे इंशाल्लाह। गर्मियों के साथ पकड़ा हुआ जी। ये भी निकाल दिया, स्प्रिंग उधर ही रह गया, मसाला साइड में कर लेंगे, इसके जिंदे वगैरह निकाल लेते हैं हम। अभी ये नया लगा रहे हैं माशाल्लाह। बस अभी फिट करने लगे गाड़ी में। ये 14 के नट आते हैं ऊपर 3, ये लगा लेंगे, और नीचे जो बोल्ट आते हैं वो लगा लेंगे। फिर मिजानिंग करके बोल्ट लगा देंगे। ये जी माशाल्लाह बोल्ट लगे हमारे। और ये जी पुराना सामान है जो खोल के रखा है। गाड़ी हमारी तैयार है माशाल्लाह, हर चीज़ नया लगी, बस कुर्सी और वज लगाना बस। गाड़ी कंप्लीट हो गई माशाल्लाह। हर चीज़ चेंज करती है माशाल्लाह तबारक। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें। थैंक यू।